नमस्ते, वाव क्रिएशन चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी में बहुत तेज जुकाम हो जाता है, अगर सर्दी लग जाती है, उसके लिए हम ऐसे कौन से उपाय करें जिसकी वजह से प्रेगनेंसी पे भी कोई इफेक्ट ना पड़े और महिला बिल्कुल सुरक्षित रहे। तो आज मैं आपको ऐसी छोटी छोटी चीजें करने के लिए बोलूंगी ताकि आपके लिए वो फायदेमंद हो और प्रेगनेंसी में आपको किसी प्रकार का कोई बुरा प्रभाव ना दे। तो चलिए पढ़ते हैं वीडियो की तरफ। लेकिन अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, नए दर्शक सब्सक्राइब करें और इसे शेयर। सर्दी जुकाम कई कारण से हो सकता है, यानी कि अगर बहुत ज्यादा ठंड है तो भी आपको सर्दी जुकाम हो सकता है, या फिर किसी इन्फेक्शन की वजह से भी सर्दी जुकाम होता है। किसी किसी का इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ज्यादा कमजोर रहता है तो उसकी वजह से भी सर्दी जुकाम लग सकता है। या फिर अगर आप किसी जगह पे जा रहे हैं, बहुत ज्यादा प्रदूषण है, धूल मिट्टी है, तो इस कारण से भी आपको सर्दी जुकाम हो सकता है। तो प्रेगनेंसी के अंदर कोई सी भी बीमारी होना एक तरह से अच्छा नहीं होता, क्योंकि हम उसके लिए कोई से भी उपाय नहीं कर सकते। जो भी उपाय होते हैं सारे, उसके लिए हमें गर्म चीजों का सेवन का प्रयोग करना रहता है। लेकिन प्रेगनेंसी के अंदर हम किसी भी गर्म चीज का सेवन नहीं कर सकते, और डॉक्टरी सलाह के अकॉर्डिंग अगर हम कोई मेडिसिन लेते हैं तो हम ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि प्रेगनेंसी में जैसे बुखार हो गया, सिर दर्द हो गया, जुकाम हो गया, या कोई सी भी छोटी मोटी बीमारी है, उसके लिए हमें दवा का ना ले, ताकि उससे बच्चे को कोई बुरा प्रभाव ना पड़े। कई बार हम लोग ध्यान नहीं देते हैं और फिर कोई अगर टेबलेट या कोई सी दवा ले लेते हैं तो हमारे बच्चे के ऊपर दुष्प्रभाव पड़ता है, हमारे बच्चे के अंदर किसी प्रकार की कमी हो सकती है। इसीलिए ये बात का ध्यान रखें महिलाएं प्रेगनेंसी में कि हमेशा आप जो भी कुछ प्रयोग करें या जो भी कुछ उपाय अपनाएं वो बिल्कुल फायदेमंद होने चाहिए। प्रेगनेंसी के अंदर आपको पूरा अपना ही नहीं, अपने बच्चे की भी सेहत का ख्याल। अगर आप कोई सी भी गर्म चीज का सेवन करते हैं तो बहुत ही ज्यादा नुकसानदायक रहेगा। लेकिन मैं आपको आज ना तो कुछ खाने के लिए बताऊंगी कि आप ये ऐसा चीज खा लीजिए जिससे कि आपका जुकाम ठीक हो जाएगा, ऐसा मैं बिल्कुल भी आज बताने वाली नहीं हूँ। आज मैं आपको कुछ ऐसी चीजें करने की कहूंगी जिससे आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल से आपको सर्दी जुकाम हो गया हो तो भी वो आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपको कुछ छोटे छोटे से उपाय करने हैं बस, और कुछ खाना नहीं है। बस अपनी सेहत के लिए पूरा ध्यान रखना है, अपनी प्रेगनेंसी को बिल्कुल सेव करके रखना है। अपनी प्रेगनेंसी बता रही हूँ उनसे आपकी प्रेगनेंसी पे किसी प्रकार का कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा और आप बिल्कुल स्वस्थ रहेगी, आपकी जुकाम बिल्कुल ठीक। पहला उपाय यह है कि जब भी आपको सर्दी जुकाम हो जाए आपको भाप लेना चाहिए। इससे आपकी बॉडी के अंदर कोई सी भी चीज नहीं जा रही है तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपको एक भगोनी के अंदर गर्म पानी करना है और अपने नाक को बिल्कुल उसके अंदर इस तरह से फेस को नीचे डुबोना है और ऊपर टॉवेल या कुछ चादर ओढ़ लेना है, ताकि जब गरम गरम पानी की भाप आपके फेस पर जाएगी तो आपका जुकाम सर्दी जो भी है वो बिल्कुल निकल जाएगा। तो भाप लेने की क्रिया बहुत सारे लोग ऐसे भी करते हैं। अगर आपको बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम है तो आप भाप लेना शुरू कीजिए, आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल सही हो जाएगा और आपके बच्चे को भी कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो प्रेगनेंसी के अंदर ऐसी ट्रिक अपनानी पड़ती है जो हमारे बच्चों की सेहत को कुछ भी नुकसान ना पहुंचाए। तो भाप लेने से कोई नुकसान नहीं होगा और आप भाप ले सकते हैं। इसे आप 2 बार 3 बार जितनी भी बार चाहे उतनी बार ले सकते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखें कि जब भी आप भाप ले उसके बाद एकदम से आप ठंडे में ना जाए, यानी कि आप या तो बिल्कुल पंखे के नीचे ना जाए, कूलर में ना जाए, एसी में न जाए, और अगर सर्दी का मौसम है तो अपने आप को पूरी तरह से सर्दी के मौसम हो चाहे गर्मी का मौसम हो, किसी भी मौसम में ले सकते हैं और इससे प्रेग्नेंट वुमन के कोई भी बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर आपको बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम है तो आप इस उपाय को अपना सकते हैं। दूसरा उपाय यह है कि आपको एक गुनगुने पानी की पट्टी बनानी है और उसे अपने नाक के ऊपर लगाना है। इस तरह से भी अगर आप 2 या 4 बार, जब भी आपको लगता है कि जैसे आपकी नाक बिल्कुल बंद हो गया है, आपके नाक में से पानी निकल रहा है, आपके नाक में से सांस नहीं लिया जा रहा है, या फिर आपको लग रहा है कि छींकें बहुत ज्यादा आ रही है, आपके कुछ खुजली जैसा लग रहा है नाक के अंदर, तो आप एक गर्म पानी की पट्टी करिए और उससे अपने नाक के यहाँ पर लगाइए। यानी एक छोटा सा कपड़ा ले लीजिए कॉटन का, उसे गर्म पानी में अच्छे से डीप कर लीजिए और फिर अपने यहाँ पर नाक पर लगाइए। यह क्रिया भी आप 3-4 बार अगर दोपहर में करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके सर्दी जुकाम में काफी आराम है। अगर सर्दियों का मौसम है तो आप धूप में बैठकर भी ये चीज कर सकते हैं, जिससे कि आपको काफी आराम मिलेगा। पानी की पट्टी करने से भी आपके बच्चे को किसी प्रकार का कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा और आपकी प्रेगनेंसी में बिल्कुल अच्छी रहेगी, आपका जुकाम बिल्कुल सही हो जाएगा। दूसरा उपाय आपको यह करना है कि आपको थोड़ा सा लेना है अजवाइन, और अजवाइन को तवे पर अच्छे से सेक लेना है।
अजवाइन गर्म होता है, उसे हम खाएंगे नहीं। अजवाइन को तवे पे अच्छे से गर्म कर लेंगे और फिर उसकी एक पोटली तैयार कर लेंगे। और जब भी आपको लगता है कि जैसे कि आपका नाक बिल्कुल बंद हो गया है, आपको जुकाम बहुत ज्यादा हो गया है, तो आप उस पोटली को सिर्फ और सिर्फ इस तरह से धीरे धीरे से सूंघेंगे। ऐसा अगर आप दिन में 2 बार करते हैं या फिर रात को सोते टाइम अगर ये क्रिया करते हैं तो आपका जुकाम बिल्कुल सही हो जाएगा, आपके नाक बिल्कुल खुल जाएंगे और अजवाइन का जो आप पूरी तरह से खींचेंगे घाव होगा वो आपको बिल्कुल जल्दी से ठीक कर देगा। यानी कि अजवाइन की पोटली को आपको बना करके सूंघना है। इससे भी आपके बच्चे को या फिर आपकी प्रेगनेंसी में किसी प्रकार का कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो छोटा सा उपाय है, ये भी आप कर सकते हैं अगर आपको सर्दी जुकाम है। आप सरसों का तेल गरम कर लीजिए और कान के पीछे, सिर पर और नाक के अंदर गुनगुना ऑयल लगाइए। ऐसा करने से भी सर्दी जुकाम में काफी आराम मिलता है। तो ये 4 चीजें ऐसी है जिससे आपको किसी प्रकार का कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो प्रेगनेंसी में अगर आप बहुत ज्यादा परेशान हो गए हैं, सारे उपाय आपने कर लिए हैं, तो आप दवा का सेवन बिल्कुल ना करें, इन चारों प्रयोगों को अपनाएं। आप देखेंगे कि आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल ठीक हो गया है। यानी कि आप ये चारों क्रियाएं एक साथ भी कर सकते हैं। जैसे कि आपने सुबह सुबह उठ करके पहले भाप ले ली, फिर गर्म पानी की दोपहर में पट्टी लगा ली, थोड़ी देर धूप में बैठ गए, फिर सरसों का तेल लगा लिया और इस तरह से आप अजवाइन की पोटली को रात को सूंघ लीजिए, तो आपका जुकाम एक ही दिन में बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर बहुत सारी महिलाओं को देखा होगा आपने कि जब प्रेगनेंसी के अंदर जुकाम होता है तो बहुत ज्यादा वीकनेस आ जाती है, उनका सिर दर्द होने लगता है, कान के पीछे दर्द होने लगता है, दांतों में दर्द होने लगता है, पूरी बॉडी काम नहीं करती है। तो इसीलिए ऐसे समय में कुछ खाना नहीं है, कुछ ऐसे उपाय अपनाने हैं जिससे कि आपको और आपके बच्चे को कोई बुरा प्रभाव ना पड़े। तो ये छोटे छोटे से उपाय अगर आप करते हैं तो आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा और एक ही दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप बहुत ज्यादा परेशान हो गए हैं तो इन उपायों को आप अपना सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू सो मच।